मित्रों, ये जो कविता है ये थोड़ी कॉम्प्लेक्स है। कॉम्प्लेक्स इसलिए है क्योंकि मैं खुद भी जब इसको लिख रहा था या आपके सामने पढ़ने जा रहा हूँ तो अभी भी मैं इस जद्दोजहद से गुज़रता हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं इस के उस पार जा चुका हूँ, मैं इस नदी में अभी भी तैर रहा हूँ और आधी नदी पार कर चुका हूँ, पूरी नदी नहीं। तो मैं ये जद्दोजहद अभी भी मेरे दिमाग में चल रही है और ये मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। और जो शीर्षक है उसी से आपको पता चलेगा कि ये प्रोसेस में है, मैं प्रोसेस में हूँ। शीर्षक है मैं इर्रिलेवेंट होना चाहता हूँ। मैं इर्रिलेवेंट यानी अप्रासंगिक होना चाहता हूँ। जब कोई करण जौहर किसी कोमल नाटा से कहता है कि उसे हार या जीत से फर्क नहीं पड़ता, पर इर्रिलेवेंट होने से बहुत डरता है। गाली दो या ताली बजाओ पर हर हाल में मुझे याद रखो, बार बार कहता है। मैं यह सुनता हूँ, जब जब ऐसा कुछ सुनता हूँ तो कहता हूँ मैं नहीं चाहता कि तुम मुझे याद रखो। मुझे फूल माला पहनाओ, ताली बजाओ, मेरे नाम के पत्थर लगाओ, अपनी शव यात्रा पर जुलूस नहीं चाहिए मुझे। पुरस्कार, सम्मान, अभिनंदन ग्रंथ सब अश्लील लगते हैं मुझको। लोगों की गाली या ताली कुछ भी नहीं चाहता मैं। लोग मर कर भी प्रासंगिक बने रहना चाहते हैं, मैं जीते जी अप्रासंगिक। प्रासंगिकता, प्रतिष्ठा, अमरता, माया मृग हैं ये हर लेते हैं तुम्हारी सांसों की सीता को। यह जीवन, यह आती सांस, यह बरसती बूंद, यह महकता फूल, सूरज के चेहरे पर पड़ती पहली किरण, चांद जो अभी मेरी पेशानी चूम कर गया है, हरी घास की गुदगुदी जो मेरे तलवे में जगी है, वह कठफोड़वा जो मुझे एकटक देख रहा है, चाय प्याली की मेरे होठों से टकराती भाप, स्कूल जाते बच्चे की हड़बड़, दाल में पड़ती हल्दी का उठता हुआ झाग, नून चाय का अजीब सा स्वाद, तेज ठंड में अल सुबह डल पर चापुओं की आवाज, माँ की पुकार, मंदिर की आरती की रोशनी, माथे पर चंदन टीके का गीलापन, ताजे दूध की झाग, तीखी ठंड में कौड़े की आग। क्या है इनकी प्रासंगिकता। अजीब है आदमी, इतना क्षणभंगुर, पानी केरा बुदबुदा, उससे भी कमजोर और क्षणभंगुर है यह धरती, पल से कम में दोनों बिखर सकते हैं। चिंता सार्थकता की समझ में आती है, कुछ करने का मन हो, उसका उपक्रम हो, यह बात गुनगुनाती है। जीवन जगत आनंदित हो, उसमें अपना कुछ अर्पित हो, समर्पित हो, मन आह्लादित हो और मृत्यु प्रसन्न, यह भाव भाता है। इस भाव में यह भाव भरे मेरे भीतर का देवता गाता है।